नमस्कार दोस्तों, घरेलू नुस्खे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोग हमारे चैनल को आज सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, बारिश का मौसम आते ही बहुत से लोग सर्दी खांसी की समस्या से पीड़ित हो जाते हैं। हालांकि यह कोई गंभीर बीमारी नहीं है, लेकिन अगर समय रहते इसका इलाज नहीं किया गया तो यह समस्या तो आपको भविष्य में थोड़ी तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं जिसके सेवन से आप सर्दी खांसी की समस्या चंद मिनटों में ही खत्म हो जाएगी। 1. दूध और हल्दी। 1 गिलास गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पीने से सर्दी और जुखाम की समस्या को ख़त्म किया जा सकता है। हल्दी एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर होता है, क्योंकि जो हमारे शरीर को सर्दी खांसी से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। 2. तुलसी पत्ता और अदरक। अगर आप बहुत कम समय में सर्दी खांसी से छुटकारा चाहते हैं तो आपको तुलसी और अदरक का काढ़ा ज़रूर पीना चाहिए। इस मिश्रण को बनाने के लिए सबसे पहले एक पतीले में 1 कप पानी, 7 से 8 तुलसी की पत्तियां और अदरक के टुकड़े डालकर अच्छी तरह उबालें। अच्छी तरह से उबल जाने के बाद इस मिश्रण का सेवन करें। इस मिश्रण के सेवन के कुछ देर बाद ही आपको सर्दी खांसी की समस्या समाप्त हो जाएगी।